we'll take turns. Everybody can, you know, if they don't mind coming on the camera and sharing what experience in Krishna consciousness they like the most. What thing attracted them in Krishna consciousness? And what helped them continued? So if everybody can share like that, then that'll be very nice. Just share like what instances, what things, what, if any particular experiences were there where you really felt very much connected to Krishna or to this. So that'll be very nice. So who will start first? Suresh Prabhu se start karte. Suresh Prabhu hai. Suresh Prabhu is there. Oh, Archana Mataji and Suresh Prabhu, yes. Hare Krishna Prabhu ji. Krishna. Suresh, you would like to share? Suresh Prabhu, you are mute. Mute hai? Achha. पहला नंबर हमारा ही प्रभु जी प्रभु जी इफ यू वांट टू पास इट बैक टू भारती माता जी दैट्स अप टू यू बट इफ यू वांट मैं आई डोंट थैंक यू सो सुरेश प्रभु एंड अर्चना माता जी प्लीज शेयर व्हाट इज द रीजन यू आर अट्रैक्टेड टू कृष्णा कॉन्शियसनेस चैंटिंग एंड यू नो जॉइनिंग कॉन्फ्रेंस कॉल एंड अटेंडिंग ऑल प्रोग्राम्स वर्शिपिंग द डीटीज यू हैव सच ब्यूटीफुल डीटीज यू वर्शिप एंड यू यू नो chant what did you like the most and the most is the wisdom Prabhuji the knowledge I mean people has so many has and had so many misconception about the Krishna and I started going to ISKCON then I learned a lot the Krishna consciousness or the ISKCON is not the chanting the Krishna Hare Rama organization it's the Vedic Institute. I mean, we learn the people, we give training to the people, and we educate them and give the true value of the Lords to be all those things. And apart from this, Prabhuji, the most important, there is no discrimination for any religion, caste, creed, anything, or any circumstances. It's open for everyone. And apart from this, Prabhuji, the bhakti. The most important thing, we can understand the true meaning of the bhakti. And while coming to Krishna consciousness, I understood more about the, I come to know about more Lord, about Lord Jagannath and Lord Narasimha Dev and everything. I mean, before that, we know all the incarnation, but we don't know the real things. I mean, the actual things in more in depth. In the last many years, 5, 7, 10 years, you've been connected and serving. So any particular experiences you like the most, you'd like to share? Most bhakti is seva, Prabhuji. I love to do the service. Nahi, koi ek specific example, aapko yaad aa raha hai ki haan, jab aapne ye seva ki thi, aapko bahut acha laga tha, ya jab aapne ye kirtan attend kiya, ya jab yahan pe aapne koi discussion attend ki ya koi lecture attend kiya, something, any specific day when you really felt like very much? Yes, Prabhuji. When I was in the ISKCON, I mean the St. Louis, the Ramacharya Prabhu, he has given me the opportunity to speak. I was the speaker, he has given the opportunity, and I ask you, then there are so many senior devotees, Prabhupada disciples are there, and in front of the people, I have to speak. And I ask you how to do the kirtan and do the chanting. That was the most challenging and most exciting and precious moment, Prabhuji. I was feeling so comfortable and so nervous same time, but the great experience then. And it was... You felt the experience of Krishna while you were doing that? बीच में तो I was feeling nervous कि हाँ कैसी है तू इतने बड़े-बड़े devotee हैं सन्यासी हैं ब्रह्मचारी हैं so many people how to speak and but उसके बाद तो मैं started kirtan and करता गया but I was looking the face I was keeping myself bold वो तो चलता है फिर भगवान तो सहारा देते हैं तो then you can do that
और इसलिए हो गया. थैंक यू प्रभु, थैंक यू फॉर शेयरिंग. ओके नाउ हु विल बी द नेक्स्ट पर्सन? Either everybody can volunteer or we'll have Suresh Prabhu pick up. Whoever Suresh Prabhu. Archana will speak later. She said she will speak later. Yeah, aapki bari aa gayi ab. Suresh Prabhu has picked you up. नहीं नहीं ये बाद में बोलेंगे, अभी बोलना है. बोल हाँ और क्या बोलेंगे, बिजी होती हैं, फिर इधर उधर कोई बुला लेगा. अरे नहीं प्रभु जी, हरे कृष्णा प्रभु जी. प्रभु जी मुझे थोड़ा सा टाइम दे दिए सोचने के लिए, सब लोग बोल लेते हैं फिर मैं बोलती हूँ प्रभु जी. आप माता जी अपने एक्सपीरियंसेस शेयर करो, आप क्या है इसके पीछे राज कि आप सुबह सुबह उठ जाते हो 4 बजे और डीटीज शुरू कर देते हो. आप डीटीज भी आप होंगे इतनी जल्दी हमारे को तो ठीक है प्रभु जी मैं शेयर करती हूँ. एक्चुअली प्रभु जी जब लाइक फ्रॉम माय चाइल्डहुड प्रभु जी मैं छोटी थी तो मैं अपने मतलब मम्मी के घर पे थी, तो वहाँ पे मेरे नाना जी जो थे उन्हें पूरी भागवतम याद थी प्रभु जी. तो एट द एज ऑफ 3 से मैंने शुरू किया था, वो मुझे स्टोरी सुनाते थे सब पूरे, मतलब कि कई जैसे विलेज टाउन के लोग आते थे उनसे सुनने के लिए. एंड वो सुबह मॉर्निंग में 3 o'clock उठ के वो शुरू करते थे भागवतम, देन भागवत गीता, उन्हें पूरी अच्छे से याद थी प्रभु जी. तो उनसे मैं सुनती थी, तो उनसे सुनते सुनते दिमाग में था पर जैसे कि और तो कुछ था नहीं. फिर उसके बाद प्रभु जी मैं कृष्णा के मैं बहुत सारे सॉन्ग भी गाती थी, मैंने बहुत सारे प्ले भी किए, पर मुझे पता नहीं था कि ये कृष्णा के बारे में डिस्क्रिप्शन है ये. तो फिर बाद में प्रभु जी जैसे कि मैंने फिर फर्स्ट टाइम मैंने कृष्णा जी को देखा, तो मुझे था वो देख के इतना ज्यादा अट्रैक्शन हुआ प्रभु जी कि मैं अपना वो कंट्रोल नहीं कर पाई. तो मैं कृष्णा जी को मैं अपने घर लेकर आई प्रभु जी, और उसके बाद से मेरी वर्शिप शुरू हो गई. और उसके बाद प्रभु जी एक एक चीज स्टेप बाय स्टेप शुरू हो गया. जैसे कि हम लोग जैसे पहले मुझे पता नहीं था कि क्या करते हैं, ऑफर करते हैं या जो भी है, कुछ भी नहीं आइडिया था प्रभु जी. तो फिर मैंने उनके लिए फिर बनाना शुरू किया प्रभु जी, तब से मैंने कुकिंग शुरू की. उसके पहले प्रभु जी मुझे कुकिंग भी नहीं आती थी. उसके बाद यही सब है प्रभु जी, और कुछ खास नहीं. फिर प्रभु जी सबसे बड़ा रोल मेरे लाइफ मेरा प्रभु जी आनंदनी राधा माता जी का, माता जी ने बोला दिमाग में स्ट्राइक कर गया मेरे. उसके बाद से मेरी भक्ति बहुत स्ट्रांग हो गई, थैंक्स टू आनंदनी राधा माता जी. यू प्रभु जी आल्सो मोटिवेटेड मी अ लॉट प्रभु जी, थैंक यू सो मच. थ्री टाइम्स हरी बोल फॉर अर्चना माता जी एंड आनंदनी राधा माता जी. हरी बोल, हरी बोल. माता जी अगर आपसे एक फेवरेट पूछा जाए 9 प्रोसेसेस ऑफ भक्ति में, सबसे फेवरेट कौन सा आपका? ये पीछे से कौन आपको हिंट दे रहा? वो प्रभु जी वो लोग अपने अपने ऑप्शंस बता रहे हैं. अरे प्रभु जी अर्चनम है मेरे लिए. अर्चनम, अर्चनम. और प्रभु आपका क्या है फेवरेट? आपका क्या है प्रभु जी पूछ रहे हैं? सुरेश प्रभु व्हाट इज योर्स? आवाज नहीं आ रही, म्यूट है आपका. हां मैं तो प्रभु जी आत्मनिवेदनम. आत्मनिवेदनम, अच्छा वेरी नाइस, वेरी नाइस, एक्सेलेंट. ओके नेक्स्ट नाउ. चलो भारती माता जी अब आपकी बारी आ गई. हमारे वैसे 3 है प्रभु जी, श्रवणम कीर्तनम आत्मनिवेदनम, बट चलेगा करना है तो आत्मनिवेदनम. ठीक है वेरी नाइस. भारती माता जी प्रभु जी मेरा आंसर बस यही है कि कृष्ण कॉन्शियसनेस में आने के टाइम में मैंने अर्चना माता जी के घर से शुरुआत करी थी. वो मेरे को बोल देती थी फादर इस टाइम मिलेगा, इस टाइम आ जाना. बस उन्होंने कभी मेरे को प्रोग्राम में आने के लिए कभी नहीं बोला था,
कि इस टाइम प्रोग्राम होगा, इस टाइम प्रोग्राम में आना. उन्होंने मेरे को प्रसादम खाने के लिए बोलती थी कि प्रसादम खाने के लिए आना, इतने बजे होगा, इतने बजे आ जाना. बस तो सबसे इम्पोर्टेंट तो चीज उन्होंने पहले कर दी ना हिंट, क्योंकि प्रसाद चीज जब शुरू शुरू में प्रभुपाद अमेरिका में आए थे तो प्रभुपाद क्या कहते थे, गुलाब जामुन बना के रख देते थे बॉक्सेस में, और लोग आते थे, लोग कीर्तन करके लोग चले जाते थे, सॉरी कीर्तन और लेक्चर देते थे प्रभुपाद, लेकिन लोग आते थे वहाँ, कुछ लोग कीर्तन अटेंड करते थे, कुछ लोग लेक्चर अटेंड करते थे, लेकिन ज्यादातर लोग वो आते थे वो बाहर से ही वो गुलाब जामुन लेके और चले आते थे. इस्कॉन बुलेट्स कहते थे उनको, इस्कॉन बुलेट्स, क्योंकि वो जिन्होंने ज्यादा करी ना प्रसादम लिया वही ज्यादा जल्दी भक्ति में आ जाते हैं. तो माता जी वो तो शुरू की बात हो गई, उसके बाद फिर अनीशा की सिंप्लिसिटी. अनीशा ने जब किड्स क्लास स्टार्ट करी थी तो अनीशा इतनी सिंपल, इतनी सुंदर और इतने अच्छे से बच्चों को सिखाती थी कि मेरे को बहुत ही बहुत अच्छा लगा था अनीशा से मिलकर के. इनफैक्ट अनीशा, किरण आंटी, आपके पापा, तीनों, तो वो मेरा सबसे पहले उन्होंने मेरे को अट्रैक्ट किया था इस चीज में कि इतने सिंपल लोग होते हैं, इतने डाउन टू अर्थ लोग होते हैं, इतने हम्बल लोग होते हैं. मेरे को अभी भी याद है कि अनीशा स्टोरी सुना रही थी रामायण मेरे ख्याल से. तो उसमें अनीशा ने अनीशा बच्चों को जब सुना रही थी तो शूर्पनखा वाला पार्ट मिस किया था अनीशा ने, या मतलब नहीं बोला था. और मैंने अनीशा को टच, मैं जनरली लोगों को टच नहीं करती, मैंने अनीशा को टच करके बोला था कि शूर्पनखा मिस हो गया. तो मेरी ये बस यही है. और अगर माता जी 9 प्रोसेसेस में से पूछा जाए आपसे, कौन सा आपको सबसे ज्यादा अट्रैक्ट करता है? श्रवणम. श्रवणम. वेरी नाइस, वेरी नाइस. हरि वो ग्रेट. 3 टाइम्स हरि फॉर भारती माता जी एंड आनंद किशोरी. हरि वो, हरि वो, हरि वो, हरि वो, हरि वो. ओके, हु इज गोइंग टू गो नेक्स्ट? भारती माता जी आप चूज करो, जिस जिस की बारी होती जाएगी वो चूज करेंगे नेक्स्ट, या फिर कोई अपने आप ही वॉलंटियर कर ले. वैसे रक्षिता माता जी आप बताओ, भारती माता जी और रक्षिता माता जी जनरली हमारे ओपनिंग बैट्समैन है. रक्षिता माता जी. हां जी प्रभु जी. प्रभु जी मुझे, मेरे पास तो इतने रीजंस हैं कि मुझे समझ नहीं आ रहा मैं कहां से चुनूं. अरे आपको तो प्रभु जी जो आपको स्पेसिफिकली लगता है, हाँ बहुत ज्यादा ये इम्प्रेशन मुझे जो लगा ना बहुत डीप मेरे को एक्सपीरियंस हुआ. तो प्रभु जी एक तो ना मुझे ये चीज जैसे भारती माता जी ने कही ना, मैंने भी, मेरी शुरुआत भी अर्चना माता जी के अपार्टमेंट से ही हुई थी. एक्चुअली मैं वहाँ फर्स्ट टाइम आई थी लास्ट ईयर. तो मतलब मेरी भक्ति की शुरुआत तो वहीं से हुई है. वहाँ पे मैंने आपको भी देखा था और अनीशा माता जी को भी देखा था. मैंने आनंदी माता जी को भी देखा था. बहुत चेहरे देखे थे, कुछ मेरे याद में, कुछ मेरे याद में नहीं है. तो प्रभु जी शुरू तो मेरा वहां से हुआ और मुझे फर्स्ट डे जब आप बोल रहे थे मुझे बहुत अच्छा लग रहा था. तो मैं अंश ने ना धोती पहनी हुई थी और वो आपके साथ में बैठा था. तो मुझे जो चीज सबसे अच्छी लगी ना प्रभु जी, मुझे मतलब अच्छी, मतलब शायद वो मेरा एक्सपीरियंस है, मैं उससे बोलूं कि सारे बच्चे अंदर थे कमरे में, हु हल्ला शोर आ रहा है, बात हो रही है सब, और सब थोड़े बड़े बीच हर उम्र के थे. लेकिन मैं देख रही थी कि अंश कैसे धोती पहन के ना आपके पास बैठा था और आप जैसे कोई श्लोक बोलते. तो उस टाइम उसने एक श्लोक बोला था, मुझे श्लोक तो याद नहीं है प्रभु जी. तो मैं इतनी इम्प्रेस हो गई प्रभु जी, मतलब अंदर से मुझे ऐसा लगा कि देखो, मतलब मुझे ऐसा लगा कि मुझे भी ऐसे ही परवरिश करनी है. मतलब मुझे ऐसा लगा प्रभु जी अंदर से कि अब काश निवान भी ऐसे बोले. तो मुझे ऐसा अंदर से लगा और मेरे अंदर कहीं ना कहीं एक डर होता है और है भी मेरे अंदर प्रभु जी. कि जैसे होता है ना प्रभु जी, मुझे ऐसा लगता है कि जैसे यहाँ पे हम रहते हैं बच्चे बिगड़ ना जाएं, क्योंकि मैं तो
थोड़ा स्मॉल टाउन से हूँ प्रभु जी, हम लोगों के ऊपर तो नजर रहती थी तो हमें हमेशा डर रहता था। मुझे यहाँ लगता है हमारे बच्चे इतनी ऐसी जगह पे आ गए, बिगड़ ना जाए, कहीं बात ही ना करें, तो उस तरह से मुझे लगता था कि पहले क्या शुरू करूं कि वो वहां तक पहुंचे ना। तो अंदर ही अंदर उसके लिए जब मैंने अंश को देखा, वहां मैंने बच्चों को देखा, तो मुझे लगा कि ये बड़ी यहाँ से शुरू करना बड़ा अच्छा है। और ताकि क्योंकि बच्चों के साथ एक वो घबराहट हमेशा बनी रहती है प्रभु जी, है ना, बड़े होंगे यहाँ पे बनेंगे कॉलेज, अब बात ही ना करें, ऐसे मुझे घबराहट होती। तो मुझे वो बड़ा अच्छा लगा अंश को देख के। मुझे आज भी अगर मैं आंख बंद करती हूँ तो मैं आप इधर कॉर्नर पे जहाँ उनका टीवी था वहां बैठे थे, और आपकी इस तरफ बिल्कुल साथ में अंश बैठा हुआ था, कोने में उनका टीवी था और राइट साइड में दीवार के साथ शायद सोफा या चेयर लगी थी। वो चीज मुझे बहुत अच्छी लगी प्रभु जी। और दूसरा मेरे को जैसा भारती माता जी ने कहा कि मैं जिनको भी देखती हूँ, जैसे आपको तो तभी देखा मैंने, उसके बाद मेरा मैं आई नहीं, मैं कभी देख नहीं पाई। और दूसरा मुझे प्रभु जी, जैसे मैं लेक्चर्स भी सुनती हूँ, मुझे सब जगह यही लगता है कि क्या चीज है जो लोगों को IIT IIM कहाँ से खींच के कहाँ वापस ले आती है, और वो कहाँ से कहाँ पहुंच सकते हैं, और वो भगवान की। तो मुझे लगता है कि कुछ तो बात होगी, तो वो चीज, और वो इतने इतने सिंपल होते हैं, मतलब मुझे लगता है उनको कोई चीज अफेक्ट नहीं करती, तो वो चीज मुझे बहुत अच्छी लगती है। जैसे मैं सोनाली से भी बात करती थी, तो सोनाली को मैं तभी नए नए जानना मैंने शुरू किया, बट सोनाली भी बहुत पॉजिटिव बात करती है। मैं इतनी पॉजिटिव नहीं थी प्रभु जी, मैं पहले नेगेटिव सोचती, मतलब कार चलाने से पहले मुझे टेंशन नहीं होती थी, ब्रेक चेक कर लूं, ऐसे तो मेरी ब्रेक फेल होगी तो मैं क्या करूं, तो मुझे ऐसी बड़ी टेंशन हो जाती थी अपने आप में। तो मैं अपने आप में चेंज करती हूँ कि मैं बहुत चीजों को लेके ना बहुत पॉजिटिव हो गई हूँ प्रभु जी। मुझे दूसरी चीज, मुझे जल्दी जल्दी अगर मुझे गुस्सा आ जाता था प्रभु जी, मुझे इरिटेशन हो जाती थी अगर मेरी कोई बात सुनता नहीं था, तो मैं ना रिएक्ट करने लग जाती थी। मेरे साथ ये एक्सपीरियंस मैं बहुत पहले शायद 2 महीने से शेयर करना चाहती थी कि कई बार ऐसा हुआ कि गर्मा गर्मी हो गई मेरी और मेरे हस्बैंड की किसी छोटी सी भी बात पे ना, और मुझे लगा मैं कैसे हार मानूंगी, चाहे 12 बजे खिंच जाए, मैं ही आखिरी हथौड़ा तो मैं ही मारूंगी। तो ऐसा था मेरे अंदर कि मैं ना ऐसा होता था प्रभु जी, कभी वो गुस्सा हो जाते, मेरे हस्बैंड क्या थोड़े कम बोलते हैं, बट वो बोल के फिर चले जाते हैं, तो मैं पीछे पीछे जाती थी, अगर वो कार में बैठ में वहीं बैठती थी कि बहस करो बात खत्म करो। तो ऐसे लगता था, अब मुझे ऐसे लगता है कई बार वो कुछ कहते हैं ना, मेरी हंसी आ जाती, मेरी हंसी निकल जाती थी, मैं उठती कि छोड़ो मुझे बात नहीं करनी। तो ये जो मुझे मेरे अंदर चेंज है ना प्रभु जी, ये मुझे इतना, मेरे को नहीं पता था कि इतना बदल सकती हूँ। हालांकि मैं अभी 50% में हूँ शायद, प्रभु जी मुझे पता नहीं था कि ये भी हो सकता है। तो ये चीज तो मेरे लिए बहुत बड़ी है कि मैं अब हर चीज में सोचती हूँ कि क्या इसको छोड़ सकती हूँ, तो मैं छोड़ देती हूँ कि इस पे बहस नहीं, इस पे बात नहीं, या किसी की भी कोई बात बुरी लगे तो दिल पे नहीं आती, मैं सोचती हूँ अरे मैं कुछ और भजन सुन लेती हूँ, मैं मुगलीला प्रभु जी का लेक्चर सुन लेती हूँ। तो ये तो मेरे लिए बहुत बड़ा चेंज है प्रभु जी। और दूसरी चीज, मुझसे कोई नाराज हो जाता था ना प्रभु जी, तो मेरी आदत क्या है, मैं बोलती बहुत हूँ, तो मुझसे कोई नाराज हो जाता है ना तो मुझे टेंशन हो जाती है, तो मैं ना ऐसे सॉरी बोलती हूँ, सॉरी अगर मेरी गलती नहीं हुई तो मैं सॉरी, नाराज मत हो, बात कर लो कोई बात नहीं ऐसे कर देती। अब मुझे लगता है कि मैंने कुछ बात नहीं करी और कोई मुझसे बात नहीं कर रहा ना, तो प्रभु जी मैं वेट कर लेती हूँ कि कोई बात नहीं, अगर मेरी गलती हो तो बताने आ जाएंगे, मैं चुप रहती हूँ। अब मैं सोचती हूँ मैं और चीजों में भगवान के उसमें टाइम इन्वेस्ट करूँ, रादर मैं फोन करके मनाऊ भाई मुझसे बात करो, मुझसे गुस्सा मत हो, मुझे लगता है चलो उठ जाओ। तीसरी चीज, और तीसरी पता नहीं कौन से नंबर का आई प्रभु जी मुझे माला करने के लिए उठने का ना, मैं लेट हो जाती हूँ, हालांकि कभी कभी जैसे कभी रात को लेट सो गई बच्चों ने, वो तो मैं लेट जाती हूँ, लेकिन मुझे प्रभु जी सुबह उठने का ना मेरे को मन करता है बहुत, मेरी माला ना मिस हो जाए ये मेरे को अंदर से ऐसे रहता है। और प्रभु जी और इसके साथ ये सब चीजें, और प्रभु जी मेरा 9 जो भक्ति के जन्म में मेरा सबसे फेवरेट है कीर्तनम। मैंने प्रभु जी सीखा नहीं है कहीं पे भी, पर मुझे ना गाने का बहुत शुरू से शौक था, तो मैं हमेशा अपनी मम्मी को बोलती आपने तो मेरी जिंदगी खराब कर दी, मुझे म्यूजिक में डालती, मैं गाती मैं पक्का गाती। मम्मी तो मम्मी कई बार मुझे ऐसे भी कि हमें क्या पता था कि तुम गाते हो, तुमने कौन सा गाया, तो मुझे ऐसा लगता था कि हाँ। लेकिन अब जैसे कभी मैं कोई भजन गाती हूँ ना प्रभु जी, तो मुझे ऐसा लगता है, मैंने स्पेशली जिस दिन मैंने पहला भजन गाया था ना प्रभु जी, मैंने कृष्णा को थैंक यू बोला था जाके, कि मुझे नहीं पता था कि मेरा शौक ऐसे भी पूरा हो सकता है।
मुझे लगता नहीं था मैं कभी गाऊंगी, कोई मुझे सुनेगा, पर मैं घर में ऐसे गाती रहती हूँ जोर जोर से, मेरी आदत है. तो मुझे अब मैं भजन गाता, मुझे ऐसा लगता है कि देखो भगवान ना सब शौक पूरे करता है, बट आपका तरीका अलग हो सकता है, बट यू विल एंड अप लाइकिंग दैट वे. और मैं प्रभु जी, मेरे घर में ठाकुर जी बहुत शुरू से थे, है ना, लेकिन मुझे कोई वैल्यू नहीं थी, बस मैंने रखे हुए थे और मैं बस घंटी कर दी, ऐसे कर दिया ये कर. अब मैं जब सुबह उठती हूँ ना, तो मैं पहले उनसे बात करती हूँ एक सेकंड की मेरी माला कंप्लीट करा देना, और अगर जिस दिन मान लो मेरी सुबह नहीं हुई है, मुझे बहुत झपकी आती है, तो मैं वापस जाती हूँ मंदिर में. फिर मुझे ऐसा लगता है कि वो हंस रहे, फिर मतलब हंसो मत, मेरे से पूरी नहीं हो रही, मेरे को झपकियाँ आ रही है, बट चलो कोई बात नहीं. तो मुझे वो चीज बहुत की, अब मैं ना उनसे रिलेट कर पाती हूँ. लास्ट चीज प्रभु जी, जो आज ही मैंने मेरे हस्बैंड को बोली है, मुझे प्रभु जी घर के अंदर ना रसोई नाम की जगह से ना इरिटेशन थी मुझे बचपन से. मैं हमेशा ऐसे कहती थी, मैं कहीं भी जाऊंगी मैं किचन में नहीं जाऊंगी, मैं खाना नहीं बना सकती चाहे दुनिया इधर से उधर हो जाए. और मैंने कभी बनाया नहीं. मेरी मम्मी बोलती थी कि जाएगी ये, कोई दो रोटी मांगेगा ये पहले लड़ेगी कि तुमने दो कैसे मांगी, तो इससे बेटर है इससे बनवाओ मत. लेकिन अब प्रभु जी जैसे मैं बनाने लगी ना, और मेरा कई बार मन नहीं भी करता, मैं सोचती हूँ क्या मैं बस खाना ही बनाना है क्या जिंदगी. तो पर आज मैं और अपने हस्बैंड को कहती हूँ कि अब मैं ना ये अंदर से सोचती हूँ कि मुझे कृष्णा बैठी है, मुझे उनको रोटी देनी है तीन टाइम, क्योंकि वो भूखे रहेंगे. तो उसके चलते मैं पक्का खाने का मेरे अंदर, अब ये भगवान ये बदलाव करो मेरे अंदर. तो ये मेरी आखिरी चीज है. तो प्रभु जी मेरे पास तो इतने रीजन है, मेरे को है ही नहीं कि मैं क्या नाम बोलूं. तो बस हाँ जी, हरे कृष्णा. हरे कृष्णा. तो माता जी आपकी भगवान ने सुन ली, और किस किस को कीर्तन अच्छा लगता है यहाँ पे, कोई है और माता जी के लाभ? मुझे अच्छा लगता है प्रभु जी, डांसिंग अच्छा लगता है प्रभु जी. और किसको? दीपिका माता जी, रक्षिता माता जी, हुए हरे कृष्ण प्रभु. yes. मुझे भी कीर्तन पसंद है. अच्छा लगता है रक्षा माता जी. हरे कृष्ण, वेरी नाइस. हरे कृष्ण प्रेज किया प्रभु जी. कीर्तन के साथ जो डांसिंग होती है ना, डांस करते करते कीर्तन करते हैं, जो डांस करते करते. यस मेरे को भी प्रभु जी, हमें भी कीर्तन कीर्तन. एंड यू नो हम लोगों का तो वहां पे एज सुरेश प्रभु आई थिंक सेड डांसिंग आल्सो विद इट. हम लोग लाइक इवन वहां पे मणिपाल में व्हेन वी स्टार्टेड वी यूज्ड टू डू अ लॉट ऑफ कीर्तन एंड डांसिंग इन द टेंपल. सो मिस दैट. Okay, very nice, very nice. Anybody else? So Krishna has, you know, okay, somebody is saying. Hare Krishna Prabhu. Yes. I wanted to share. Please, please, Raksha Mata. Very nice. From West Virginia. Yes, Mata, go ahead. For me, sabse pehle to I got introduced to ISKCON in 2012. जब मेरी शादी हुई थी. उससे पहले मुंबई में इट वाज मोर लाइक अ मुंबई दर्शन का वन ऑफ द पार्ट फॉर मी टू गो इनटू इस्कॉन टेंपल. कुछ नहीं पता था उसके बारे में. और फिर जब हम फिली आए तो ऑब्वियसली आपसे मिले, और चैतन्य के साथ साथ आप उनके सीनियर थे, तो आप ही ने मुझसे चैंटिंग शुरू करवाई थी. आई वुड लाइक टू से दिस थिंग अबाउट अतुल प्रभु, वो मुझसे चैंटिंग इस तरीके से करवाते थे कि चैतन्य का दिन अच्छा जाएगा अगर आपने पूरी 16 माला कर ली तो. और फिर वो मुझे फोन कर करके पूछते थे 16 माला हो गई आज, शायद चैतन्य का दिन अच्छा जा रहा है. तो इस तरीके से मैंने चैंटिंग शुरू की थी. उस शुरू में इतना इंटरेस्ट नहीं आता था, पर फिर प्रभु के थ्रू ही वो सडन भक्ति वृक्ष रखते थे, एकदम अनाउंस करते थे कि आज भक्ति वृक्ष करेंगे, अच्छी बात है. और फिर दो घंटे पहले मुझे बोलते थे माता जी कुक तो आप ही है, आप खाना बना दो. इस तरीके से आई गॉट मोर एंड मोर इन्वॉल्व इन इट. एंड कीर्तन वॉज ऑलवेज माई फेवरेट थिंग. दैट वॉज द ओनली थिंग लाइक विच आई कुड गेट अट्रैक्टेड टू. एंड सेवा, दैट वॉज कुकिंग. आई कुड कुक एंड आई एंजॉयड कुकिंग. एंड आई स्टिल हैव दैट थिंग. वेन एवर आई गेट एन अपॉर्चुनिटी, कोई भी छोटा फेस्टिवल हो, आई ट्राई टू मेक इट वेरी बिग घर पे के वी सेलिब्रेटेड. एंड उससे आई फील that I can do seva by cooking and kirtan. So that's what I enjoy the most. And hence, that is the most important thing jo
मुझे अट्रैक्ट किए है कृष्णा कॉन्शियस के थ्रू. एंड मेरे हस्बैंड कहते हैं वो बहुत ही रेगुलर है इसमें, तो ही कीप्स लिसनिंग टू लॉट ऑफ लेक्चर्स, तो मैं इधर उधर घूमते फिरते सुन ही लेती हूँ. फॉर मी अगेन जस्ट टू समराइज, मेरे लिए सबसे इम्पॉर्टेंट कृष्णा कॉन्शियस में जो मुझे बहुत पसंद है पर्सनली इज सेवा, दैट इज कुकिंग एंड डेकोरेटिंग एंड देन कीर्तन. हरे कृष्णा. थैंक यू माताजी, थैंक यू फॉर शेयरिंग. हरि नाम संकीर्तन की जय. थैंक यू. आई कैन शेयर जी. यस माताजी, गो अहेड. सो प्रभु जी, पहली बात तो यह है कि आई वुड लाइक टू से थैंक यू टू कृष्णा जी, क्योंकि उन्होंने तो एक तरह से धक्का मार दिया कि लो भाई अब तो भक्ति शुरू करो, ये हमारे देखो डिवोटीज तक आ गए तुम्हारे घर में. सो दैट वाज अवर फर्स्ट इंटरेक्शन, अनीशा माताजी, आंटी एंड देन यू. सो उससे पहले तो कुछ भी नहीं था प्रभु जी, वी जस्ट वेंट टू इस्कॉन टेम्पल इन मुंबई वंस एंड वी वर काइंड ऑफ बिवल्डर्ड, मतलब कुछ अजीब सा लग रहा था, बहुत सारे पोस्टर्स थे क्या कहते हैं गोस्वामी महाराजों की, एंड वी डिड नॉट न्यू, क्योंकि शुरू शुरू में कुछ पता नहीं चलता ना, इट वॉज नॉट लाइक अ रेगुलर टेम्पल राइट. तो उसमें फिर हम लोग गए एंड देन वी जस्ट केम बैक, बट देन वी मेट यू. एंड थ्री थिंग्स मेनली अट्रैक्ट करती हैं प्रभु जी, फिलोसफी, उसकी प्रैक्टिस और डिवोटीज. तो फिलोसफी का ये है प्रभु जी की ऑल द टाइम, मोस्टली माई हस्बैंड ही वॉज वेरी मच सीकिंग फॉर द नॉलेज ऑफ गॉड, नॉलेज ऑफ हु वी आर, what is the purpose of the life and lot of other questions. And then fortunately we got association of you who very nicely explains us about the philosophy of the krishna consciousness. aur aisa nahi ki bhagwan jo hai na ki matlab koi angry person hai, agar aapne puja nahi ki to naraz ho jayenge ya wo kisi ko kasht dene mein unko maza aata hai, aisa kuch nahi hai. we just come to know ki bhai bhagwan is actually very cool, funny, sweet, जो जैसे भी आप उनको परसीव कर लो राइट, चाहे तुम उनके फ्रेंड बन जाओ, चाहे उनकी दास बन के सेवा कर लो. एंड देन फिर उसके बाद आई ऑल्सो रिमेम्बर दिस प्रैक्टिस, जैसे चैंटिंग, चैंटिंग के लिए आई व्हेन आई रेड प्रभुपाद बुक, ही सेड इफ यू कॉल, इफ यू जस्ट से कोका कोला 8 or 10 टाइम्स यू विल फील डिस्गस्टेड, बट इफ यू कीप, if you take the Lord's name, जैसे हरे कृष्णा बोलोगे, यू विल नेवर गेट डिस्गस्टेड, यू विल फील इमेंस ब्लिस एंड जॉय every time you take Lord's name, and it gets better and better each time. That means we will never get tired of chanting, and we can get rid of also material attachments. और धीरे धीरे वो भी कम होता जाएगा, but मतलब उसकी happiness will not go down. उसके बाद third चीज है प्रभु जी, devotees. जो devotees हैं उनका साथ, किस type के लोग हैं, they are most friendly, warm, अमेजिंग पीपल है प्रभु जी. और यूजली मटीरियल वर्ल्ड में क्या होता है कि लोग छोटी छोटी चीजों पे जैसे नाराज हो जाते हैं या बुरा मान जाते हैं या अपने आप में खोट देखते हैं या दूसरे में खोट देखते हैं, दे ट्राई टू कंटिन्यूसली ट्राई टू फाइंड फॉल्ट, और या तो फिर दे विल मतलब हमेशा बुराई करते रहेंगे. तो बट विद द डिवोटीज इट्स टोटली डिफरेंट, दे आर इनक्रेडिबली केयरिंग, और उसके बाद नेगेटिव एक्सपीरियंस नहीं होता है प्रभु जी. एंड मतलब मेरी भी कुछ कुछ डिवोटीज जैसे अर्चना माता जी हैं, रक्षिता माता जी हैं, दे आर सो केयरिंग एंड लविंग, एंड एवरी टाइम यू टॉक टू देम, इवन आई वुड लाइक टू से थैंक यू टू रक्षिता माता जी, इवन इन ड्यूरिंग दिस कोविड व्हेन शी नोज दैट आई एम पैकिंग और डूइंग एनीथिंग, शी विल कम विद द फूड इवन इफ आई से नो मेनी टाइम्स, यू नो शी टेक्स आउट द टाइम, एंड इवन दो शी डज नॉट लाइक टू कुक, she cooks very nice prasad na prabhu ji, and all the time I say don't bring, and she say no I will get it. aur wo matlab abhi bhi matlab kal bhi maine unko mana kiya ki nahi, but she is saying no I will bring it, matlab itna insist karti hai wo, usko fir mana karte nahi banta prabhu ji, aur aise time mein bhi matlab she is ready to come and help me. So is type ka character hota hai prabhu ji devotees ka, and this is all I wanted to share prabhu ji. And all the Abharti Mataji, she takes so much care of the kids in the kids class. Ryan has learned so much from her. And so all the devotees, I think that's the plus point, plus the prasadam. I forgot to add that. Prasadam is amazing, Prabhuji.
I don't know what, simple without onion, garlic, just lots of, I think, love and God's grace goes into that. So that's all, Prabhuji. And as all, your mercy is always there. हमने तो प्रभुजी आपको ही देखा, मतलब हमारी इस्कॉन आपसे शुरू हुई actually, to be honest. तो हम आपके अलावा कुछ नहीं जानते. Thank you, माताजी. माताजी आपने शुरुआत में तीन चीजें बोली थी. एक बोला था devotee और क्या बोला था, दो चीजें और क्या बोले थे कि three things. Philosophy, प्रभुजी, और practice. Philosophy मतलब हम क्या हैं, कैसे हैं, और practice means. Application of philosophy and devotee. Philosophy, practice and devotees, Prabhuji. Very nice, very nice. Thank you. Thank you very much. Hare Krishna. Okay, Hare Krishna. So like Amogh Leela Prabhu was saying in his lecture, right? Sometimes you should do service which is not according to your psychophysical nature. Right? If you get yes, an opportunity. Prabhuji. Yes, Prabhuji. Rakshita Mata is doing right now that only. प्रभु जी कृष्णा ने मेरे से वही, मैंने आज ही ये बात बोली, और प्रभु जी आई थिंक मुझे ना बहुत अच्छा लग रहा है, अब मुझे अच्छा लगता है खाना, मेरा मन लगता है खाना बनाने में, और दैट टू बी प्याज लहसुन मैं हमने बिल्कुल छोड़ दिया प्रभु जी, मैंने लाया नहीं है पिछले एक महीने से, मेरे घर में नहीं है. हरे कृष्णा. रक्षिता माता जी, भारती माता जी, दीपिका माता जी की जय. ओके ग्रेट. हु इज नेक्स्ट? व्हाट अबाउट रायन, तारचंद प्रभु? नहीं प्रभु जी, रायन को वो शॉट्स लगे हैं प्रभु जी उसका, तो ही इज नॉट फीलिंग वेल, ही गॉट दैट वैक्सीन्स बिकॉज़ दे रिक्वायर्ड इन स्कूल, ही इज नॉट हियर प्रभु जी, ही इज आउट. ओके नताशा माता जी, निर्भय प्रभु, योर टर्न. हरे कृष्णा प्रभु जी. हरे कृष्णा माता जी. Prabhuji, I will. I don't have too much stories like other people. Lekin meri to force. Mainly to Prabhuji, my practice was jab hum log hum 2-3 saal se we were attending the BMA ki meetings, jo hoti retreats. तो वहाँ पे आई मेट विद ऑल दीज अमेजिंग डिवोटीज एंड इट वॉज वेरी इंस्पायरिंग टू सी दे वर ऑल फिजिशियंस एंड दे वर वेरी हम्बल और उनका वेरी वेरी इंकरेजिंग ऑल्सो और उनका बड़ा इंस्पायरिंग एटीट्यूड था. दे नेवर थॉट कि ओ इसको तो कुछ नहीं पता. दे डिडंट ट्रीट मी लाइक दैट. दे वर वेरी वेरी इंकरेजिंग एट ऑल टाइम्स. तो एस्पेशली आई रिमेम्बर जैसे पूजा माता जी, यू नो हर, उनके हस्बैंड आशीष प्रभु, दे वर वेरी वेरी इंकरेजिंग. तो उन लोगों को देख के बहुत अच्छा लगा. और बाकी मेरा फेवरेट पार्ट इज कीर्तन. तो डांसिंग एंड चैंटिंग एंड दैट गिव्स वेरी, उसमें बिल्कुल शुरू में जब कुछ फिलॉसफी भी कुछ नहीं पता थी, एट दैट टाइम कीर्तन वॉज मोस्ट टचिंग टू मी. तो उसमें बिल्कुल खो जाते हैं और आई यूज टू फील कृष्णाज प्रेजेंस मैक्सिमम एट दैट टाइम. फिर चैंटिंग में उस समय इतना स्ट्रांग नहीं थी मेरा इंटरेस्ट, लेकिन फिर आई स्टार्टेड रीडिंग बुक्स बिकॉज ऑफ योर इंकरेजमेंट, एवरीबॉडीज इंकरेजमेंट. और फिर जब प्रभुपाद की फिलॉसफी समझ आने लगी, यू नो हिज एवरीथिंग इज सो साइंटिफिक एंड इवन टू इवन इन दिस एज इट मेक्स सो मच सेंस. इट्स जबकि हमारे इतने सारे खराब कॉन्सेप्ट्स हैं, येट इट अपील्ड वेरी मच टू मी. तो वो सारी फिलॉसफी एंड द बुक्स आई एडमायर अ लॉट. तो आई थिंक मुझे बुक्स पढ़ के और वो जो हमारी रिट्रीट्स हमने 2-3 साल अटेंड की, उससे मुझे काफ़ी मिला इंकरेजमेंट टू स्टार्ट मोर, टू डू मोर. और फिर आपकी जब एसोसिएशन मिली दिस इन दिस अप्रैल, और फिर हमने ये भागवतम की रीडिंग शुरू की. भागवतम वॉज कम्प्लीटली न्यू टू मी. तो भागवतम में तो कृष्णा की इतनी ग्लोरीज, इतने पास टाइम, इतनी फॉर्म्स मेंशन है, एंड दिस वॉज अमेजिंग. सो और अब इतने सारे डिवोटीज की एसोसिएशन मिल रही है, तो देर इज़ मोर एंड मोर इंकरेजमेंट टू गिव अप द प्रीवियस, यू नो, जो सारी गलत चीज़ें हैं, एंड टू स्टार्ट न्यू.
So thank you to all the devotees and especially thank you to you, Atul Prabhu. Hari Bol. Naam Sankirtan ki. Jai. Thank you, Mataji, for sharing. Okay. Now, Nirbhay Prabhu. Prabhu ji, mega to aap hi leke chal rahe hain kisi tarah. Thank you. So, you know, as we have mentioned before. Leke chale aate ho hamare ko. Leke chal raha hu. Beech mein aap chhod ke chale aate ho hamare saath. So yes, so we started back in Manipal, but uske baad, you know, you have always kept me going, and bas uski wajah se I think I'm still continuing, and Krishna's mercy, so somehow, so finally I'm... Do you want to share in last 15, 16 years, anything specifically which would have, you know, really like left an impression that, oh my God, kya experience aaya? Like we remember. Yeah, Prabhuji, Abhibi is still, I think, the biggest, the most touching and deep realization I've had and experience was the Janmashtami celebration we had when we revived Janmashtami in Manipal. We hadn't had for a very long time. And then we had seniors, really nice devotees over there who gave us the confidence that even though we have nothing there, Krishna will provide the means of and their confidence, and to see that confidence actually come true in front of our eyes out of nowhere. And all the devotees who just, you know, we just wanted to serve at that time and without any means. And at that time, somehow, you know, Krishna manifested the program somehow. And same for the Janmashtami play that we did for Flava, the KMs, you know, in Kasturba Medical College at that time, in front of so many people. And, you know, KMC is supposed to be so materialistic and, you know, completely covered with Maya. Whereas, you know, at that place, at that time, to have so many of students to become devotees, to follow Krishna consciousness, and you know, Krishna made it possible. We had no means to make it happen, but the final you know, people still remember that it was such a nice program. So that was a very, very touching and you know, good realization that I had, and one of the most beautiful times of my life, I can say. So just that, Prabhuji. Hare Krishna. Thank you very much. Neelam aunty. Actually, you see, I am not qualified or eligible enough to speak here because you are all such advanced and good devotees, and I'm just struggling. I'm very much in the initial phase. I'm only struggling. I only like to hear to you people in the morning sessions. The whole day becomes good when I attend these morning sessions. I was more into what we call, as now I've understood, Mayavadi. Like, for me, that meditation thing used to work. I used to chant Gayatri Mantra for a long time, and I would feel some connection. So I'm still struggling, but I love to attend these meetings, and somehow I'm getting very slowly some slow advancement. Besides, I was impressed by Navya and Natasha. If they could advance so much in such a short time, then I feel I'm very unfortunate that I'm still in the struggling phase, whereas they have really picked up. And really, it's very, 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 very beautiful to attend these sessions and to listen. And the science behind this, I never thought that
godliness is a science. I just thought it's a feeling. But now that when I have attended these sessions, it is really a very scientific thing. And listening to lectures gives you such a beautiful insight into the life we are leading, which is really, I feel that I have wasted so many years of my life. Like I could have started about 15, 16 years back when Nirbhay first told me about it. But well, it's my misfortune. So I would seek the blessings of all of you assembled devotees that I should be able to advance. Hare Krishna. Actually, you won't believe, this morning me and this evening me and Nirbhay, we were talking, and I was mentioning to him how actually we were talking about you, and we were mentioning that you joining in the morning here shows how much of enthusiasm you have and how you are you know, so much like to be a part of it. And there has to be some driving force which is making each one of us attend these. Everybody else is not attending. So many other people who are coming, they're not coming. And the beauty is that Krishna consciousness is very much an experienced-based process. It is not by theoretically. Sometimes we try to just give others an impression by theoretically sharing the philosophy or answering their questions, and we expect that should be sufficient enough for them to, you know, to accept it. But actually it is very much experience based, and different people, they connect. So therefore, Krishna consciousness really gives us experience. So all the processes, 9 processes, they are attractive, and some people will get some aspect, really like to be, you know, connected to the Lord in one of the other aspects. And some people connect through multiple aspects. So learning, books, reading, philosophy, that is very much what we are doing. But we want to increase that experience to include more and more aspects of it. So what we were thinking is, if we all start learning musical instruments and start playing, that will be very nice. So I requested one devotee, and he said he's available on Saturdays to teach us in a group. And this will be between 3 p.m. to 4:30 p.m. and the slots will be divided for different sessions. So 30 minutes will be for kirtan, 30 minutes will be for learning kartals, 30 minutes for learning mridanga, and 30 minutes for learning singing. So like that. And Prabhuji is very, very, you know, good. You have met him, Ram Kumar Prabhu. He came for our program before. So he, for our program means he gave the lecture. So he is willing to teach us. That is a rare opportunity to connect with someone who is, you know, selflessly just joining to teach us. So what we really want everybody is to have their own instruments, to have their mridanga, to have their kartal, to you know, be willing to join. And that way everybody can learn during these sessions and practice. So that is why Saturday afternoon, I was thinking if we can do this, that may be really good. I wanted to discuss this with each one of you, because each one of us, as we are going deep in Krishna consciousness, is very important that we learn the kirtan nicely,
because nice kirtan helps so much. So many people get attracted to Krishna consciousness by kirtan. So many people have deeper realizations with Krishna during the kirtans. So many people really, you know, have a driving force because of the kirtan. So kirtan is very, very powerful. And unfortunately, with the conference calls, we can do other things. But the kirtan, we are not able to experience ourselves and share with others. So that's why, you know, we tried to, initially we started with 8:30 conference call with Srimad Bhagavatam. Then we added, okay, 15 minutes before that, we'll do Bhagavad Gita. Then before, now what we are doing last few days, 7:30 we are doing Aarti. And then 8 o'clock, we are doing a Vaishnav song. If the Vaishnav song gets over by 8:15, then we do Bhagavad Gita. And 8:30, we do Bhagavatam. So we are, you know, going in a way so that we can give more and more experience to everybody. And the more we can participate in it, the more it will be a life transforming practice. Because our life, we don't know how long this is going to last. Right? We are getting some chance right now, devotees are there, and it may go on for few days, few weeks, you know, and then we don't know how it is going to be. We'll be eventually on our own, right? So each one of us should be ready to be able to practice all the aspects of Krishna consciousness, which can be shared with others and which can sustain ourselves in Krishna consciousness. So even if we can't be like a big kirtaniya, we can simply, you know, clap and do singing nicely. But if there is an opportunity, why not at least learn kartals? Why not at least learn, you know, something more than just staying in the level at which we are? Does it make sense? Yes. So how many of you like the idea of learning the mridanga, the kartal and singing on Saturday 3 p.m. to 4:30 p.m.? प्रभु जी मृदंगा कहाँ से आएगा? So that is a good question, and even I was thinking about it. One option is we can order online, and everybody can get buy. The other option is we can borrow from somebody who has only for that Saturday, at least for a few Saturdays. Third option is to learn whatever you have, like singing and kartal. So these fourth option is, I think even we can check with the temple. If the temple has, you know, you can make a donation and get from the temple. So like that, you know, few options are there. And it's definitely worth it, because if we are learning and we have it, we can practice it, because it's all about practice. Once we learn it, we can practice it. And you can see how first few session goes, and then you can decide. At least, you know, those who have mridanga, they can use theirs. I thought we had a spare mridanga in Lansing. Can't really remember whose house it was in. Prabhuji, bandana le gayi thi mere se. No, I think they gave back everything, right? No, the mridanga never came back. मृदंग जो हरिंदर प्रभु के पास था उसके बाद नहीं, उसी की बात कर रहे हैं ना, जो उनका था पापा जी का। करेक्ट करेक्ट। हाँ, वो पता नहीं प्रभु जी। हाँ, शायद तो भारती माता सही बोले होंगे, हमें नहीं पता। ओके। क्योंकि एक बार हरिंदर प्रभु ले गए थे, फिर उसके बाद हमें आइडिया नहीं है। ओके, तो ट्राई